हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, माय सेल्फ पुष्पेंद्र भारद्वाज, असिस्टेंट प्रोफेसर डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन, ज्योति विद्यापीठ वुमेन्स यूनिवर्सिटी जयपुर। पेडागोगी ऑफ इकोनॉमिक्स में हमने आज सीसी का एक पार्ट पूरा किया था, जिसमें इंट्रोडक्शन पढ़ा सीसी का, असेसमेंट के जो फीचर्स के कौन से कैसे क्या एक्सेस करना चाहिए, सब चीज़ें पढ़ी आज हमने। और आज हम व्हाट शुड असेसमेंट बी डन, वैन शुड असेसमेंट बी डन, हमें असेसमेंट कब करना चाहिए, इसके ऊपर आज डिस्कस करेंगे। क्लोजली रिलेटेड टू वॉट नीड टू बी एक्सेस इन द क्रिटिकल क्वेश्चंस अबाउट द पीरियडिसिटी ऑफ ए चाइल्ड प्रोग्रेस, असेसमेंट ऑफ द आउटकम्स ऑफ लर्निंग इन होलिस्टिक एजुकेशन इज इंटरेगल टू द टीचिंग लर्निंग प्रोसेस। Each session on learning should involve three parts: process of learning, applying what has been learned, and assessment of what has been learned. कि भाई पहला तो क्या है, लर्निंग प्रोसेस क्या है, दूसरा उसने क्या सीख, भाई अप्लाइंग करना चाहिए कि लर्न सीख लिए कि क्या करना है, उसके बाद तो उसने कितना सीखा है, एक्सेस करना है। This is one way learning and assessment can combine. In order to have CC, continuous and comprehensive evaluation, both scholastic and holistic aspects need to be given due recognition. Such a holistic assessment require maintaining an ongoing changing and comprehensive profile for each learner that is honest, encouraging and discreet. While teachers daily reflect, plan and implement remedial strategy, the child abilities to retain and articulate what has been learned over a period of time also required periodic assessment. टीचर ने क्या पढ़ा रहा है क्लास में, क्या नहीं पढ़ा, उसका एक पीरियडिकली असेसमेंट होना चाहिए। दीज असेसमेंट कैन टेकन मैनी फॉर्म्स, बट ऑल ऑफ देम शुड बी कॉम्प्रहेंसिव एंड डिस्क्रीट एज पॉसिबल, वीकली एंड फोर्टनाइटली और क्वार्टरली रिव्यूज डिपेंडिंग ऑन द लर्निंग एरियाज दैट डू नॉट ओपनली कंपेयर लर्नर विद अनदर एंड आर वी पॉजिटिव एंड कंस्ट्रक्टिव एक्सपीरियंस आर जनरली रिकमेंडेड टू प्रमोट एंड एनहेंस नॉट जस्ट लर्निंग एंड रिटेंशन अमोंग चिल्ड्रन बट देयर सॉफ्ट स्किल एज वेल। In order to improve the teaching learning process, assessment should be both formulative and summative assessment. तो फॉर्मेटिव एंड summative असेसमेंट मैंने आपको evaluation, जो evaluation प्रोसीजर, टाइप्स ऑफ evaluation सब में पढ़ाया, वैसे वापस डिस्कशन करते हैं इसके ऊपर। फॉर्मेटिव एंड summative असेसमेंट, formative assessment is a tool using by teacher to continuously monitor student progress in a non-threatening supporting environment. It involves regular descriptive feedback, a chance for the student to reflect on the performance, take advice and improve upon it. It involves students being as essential part of assessment, from designing criteria to assessing self or peers. It using effectively, it can improve student performance and tremendously while raising the self-esteem of the child and reducing the workload of the teacher. Formative assessment में क्या होता है, जब क्लास पढ़ा रहे हैं तब देखा जाता है, ठीक है। Next is some of the main feature of formative assessment are listed. It is diagnostic and remedial. Makes the provision for effective feedback, provides the platform for the active involvement of the student in their own learning.
enable teachers to adjust teaching to take account of results of assessment, builds on a student's prior knowledge and experience in designing what is taught. ये सारे जो एरिया जो मेन फीचर्स है फॉर्मेटिव असेसमेंट्स की फीचर्स थे ये. नेक्स्ट इज इनकॉर्पोरेट वेराइड लर्निंग स्टाइल इन टू डिसाइडिंग हाउ एंड वॉट टू टीच. एनकरेजिंग स्टूडेंट टू अंडरस्टैंड द क्राइटेरिया दैट विल बी यूज टू जज देयर वर्क. ऑफर एन अपॉर्चुनिटी टू स्टूडेंट्स टू इम्प्रूव देयर वर्क आफ्टर फीडबैक. Help students to support their peers and expect to be supported by them. ये formative assessment है उसके features हैं क्या क्या होना चाहिए. Formative assessment thus carried out during a course. जब course चल रहा है उसके दौरान ही होता है. टू कोरेंस ऑफ instruction for providing continuous feedback to both the teacher and the learners. टू टेकिंग डिसीजन रिगार्डिंग एप्रोप्रिएट मॉडिफिकेशन इन द ट्रांजेक्शनल प्रोसीजर एंड लर्निंग एक्टिविटीज. जो फॉर्मेटिव असेसमेंट होता है जब पढ़ा रहे हैं तो उसी टाइम उसी ड्यूरेशन में उसी दौरान एक असेसमेंट किया जाता है. नेक्स्ट असेसमेंट इज समेटिव असेसमेंट. समेटिव असेसमेंट इज कैरिड आउट एट द एंड ऑफ कोर्स ऑफ लर्निंग. जब जो कोर्स पूरा हो जाता है लर्निंग का उसके दौरान ये तब किया जाता है. इट मेजर ऑफ सम्स अप हाउ मच ए स्टूडेंट्स हैव लर्न फ्रॉम द कोर्स. कि स्टूडेंट्स ने जो कोर्स था या सिलेबस था स्टूडेंट्स का उससे कितना सीखा उसको मेजर किया जाता है. इट इज़ यूजली ए ग्रेडेड टेस्ट. इट इज़ मार्क अकॉर्डिंग टू स्केल और सेट ऑफ ग्रेड्स. इसमें ग्रेड्स प्रोवाइड कराती है अकॉर्डिंग टू स्केल्स और सेट ऑफ ग्रेड्स के द्वारा. इसका जो टेस्ट होता है वो ग्रेड्स के अकॉर्डिंग टेस्ट होते हैं उनके अकॉर्डिंग होता है. असेसमेंट दैट इज प्रीडोमिनेंटली ऑफ समेटिव नेचर विल नॉट बी इटसेल्फ बी एबल टू यील्ड ए वैलिड मेजर ऑफ द ग्रोथ एंड डेवलपमेंट ऑफ द चाइल्ड. It at best certifies the level of the achievement only at a given point of the time. The paper pencil tests are basically at one time mode of assessment, and to exclusively rely on it to decide about the development of a child is not only unfair but also unscientific. Over emphasize on examination mark, focusing on only scholastic aspects makes children assume that assessment is different from learning, resulting in the learn and forget syndrome. Besides encouraging unhealthy competition, the overemphasis on summative assessment system also produce enormous stress and anxiety among the learners. It is this that has led to emergence of the concept of continuous and comprehensive school based evaluation. जो summative assessment में क्या होता है जो एक कोर्स पूरा हो गया उसके बाद किया जाता है कि लर्नर ने जो कोर्स था उससे कितना सीखा है और कितना नहीं सीखा है इसका सबका वैल्यूएशन किया जाता है या असेसमेंट किया जाता है समेटिव असेसमेंट में. नाउ नेक्स्ट पॉइंट है नेक्स्ट टॉपिक इज फीचर ऑफ कंटिन्यूस एंड कॉम्प्रिहेंसिव एवेल्युएशन. द कंटिन्यूस एस्पेक्ट्स ऑफ CCE टेक्स केयर ऑफ कंटिन्यूअल एंड पीरियोडिसिटी एस्पेक्ट्स ऑफ एवेल्युएशन. Continual means assessment of a student is in the beginning of instruction, placement, evaluation, and assessment during the instructional process, formative evaluation, done informally using multiple techniques of evaluation. Continuous का मतलब होता है कि जब
कोर्स चल रहा है, जब पढ़ा रहे उस दौरान फॉर्मेटिव एवेल्यूएशन किया जा रहा है उसका वो है। पीरियोडिसिटी मीन्स असेसमेंट ऑफ परफॉर्मेंस डन फ्रिक्वेंटली एट द एंड ऑफ यूनिट टर्म। समेवेटिव असेसमेंट लगाया जाएगा इसमें अब, जब भाई पीरियडिकली मीन्स एंड में, एग्जाम जब कोर्स हो गया उसके एंड में पीरियडिकली, जैसे अर्धवार्षिक एग्जाम, वार्षिक एग्जाम ली जाती है ना, कि हाफ ईयरली एग्जाम, ईयरली एग्जाम, मिड टर्म टेस्ट होते, इस तरीके से इसमें समेवेटिव असेसमेंट यूज होगा। वो द कॉम्प्रिहेंसिव कंपोनेंट्स ऑफ सी सी टेक्स केयर ऑफ असेसमेंट्स ऑफ ऑल राउंड डेवलपमेंट ऑफ द चाइल्ड्स पर्सनैलिटी। इट इंक्लूड्स असेसमेंट इन होलिस्टिक सॉरी इट इंक्लूड्स असेसमेंट इन स्कोलिस्टिक एज वेल एज कोस्टोलिक आस्पेक्ट्स ऑफ द पीपल्स ग्रोथ। स्कोलिस्टिक आस्पेक्ट्स इंक्लूड करिकुलर एरिया और सब्जेक्ट स्पेसिफिक एरियाज, वेयर एज स्कोलिस्टिक आस्पेक्ट्स इंक्लूड लाइक स्किल्स, लाइफ स्किल, को करिकुलर एटीट्यूड्स एंड वैल्यूज। ये क्या जो असेसमेंट्स होता है वो स्कॉलिस्टिक होता है, एक एज ए कोस्टोलिक्स होता है, एस्पेक्ट्स होते हैं स्टूडेंट्स की ग्रोथ के। तो स्कॉलिस्टिक इसमें एस्पेक्ट्स में करिकुलर एरियाज ऑफ सब्जेक्ट स्पेसिफिक एरियाज होते हैं, को स्कॉलिस्टिक एस्पेक्ट्स में लाइफ स्किल्स, एटीट्यूड एंड वैल्यूज आदि सिखाई जाती हैं। असेसमेंट इन स्कॉलिस्टिक एरियाज डन इनफॉर्मली एंड फॉर्मली यूजिंग मल्टीपल टेक्निक्स ऑफ एवेल्यूएशन कंटिन्यूअली एंड पीरियडिकली। द डायग्नोसिस एवेल्यूएशन टेक्स प्लेस एट द एंड ऑफ यूनिट टेस्ट टर्म। द कॉजेज ऑफ पुअर परफॉर्मेंस इज सम यूनिट्स आर डायग्नोस्ड यूजिंग डायग्नोसिस टेस्ट। दीज आर फॉलोड अप विद द अप्रोप्रिएट इंटरवेंशंस फॉलोड बाई रीटेस्टिंग। असेसमेंट इन को स्कोलिस्ट एरिया इज डन यूजिंग मल्टीपल टेक्निक्स ऑन द बेसिस ऑफ आइडेंटिफाइड क्राइटेरिया, वाइल असेसमेंट इन लाइफ स्किल इज डन ऑन द बेसिस ऑफ इंडिकेटर्स ऑन ऑफ असेसमेंट एंड चेकलिस्ट। जो स्कॉलिस्ट एरिया स्कॉलिस्ट है उनको तो हम डायग्नोसिस टेस्ट का अप्लाई करके टेस्ट कर सकते हैं, जबकि स्कॉलिस्टिक जो वो है आस्पेक्ट्स है उसको हम मल्टीपल टेक्निक्स का यूज करके एवेल्युएट करते हैं या असेसमेंट्स करते हैं। तो आज हमने ये सारी चीज़ें पढ़ी, कल हम सी सी ई को कंटिन्यूस रखेंगे और इसमें स्कॉलिस्टिक एंड नॉन एंड कोस्टोलिक डोमेन्स को पढ़ेंगे, और इसके इम्पोर्टेंस सी सी के इम्पोर्टेंस पढ़े, फंक्शंस पढ़ेंगे और ये सारी चीज़ें पढ़ेंगे कल। ओके बच्चे, थैंक यू, थैंक्स अ लॉट।